मेरी उम्र 60 साल की है और मैं सुबह उठता हूँ और एक्सरसाइज करता हूँ, जिससे मैं शारीरिक तौर से बिल्कुल फिट हूँ। एक्सरसाइज करने के बाद फिर मैं अपने दिनचर्या का काम करता हूँ, अपने बगीचे में जाता हूँ, जो भी बगीचे का काम होता है उसे करता हूँ और तौलिया करता हूँ, गोबर डालता हूँ, स्प्रे करनी है और बगीचे का जो भी काम है वो मैं खुद करता हूँ। हम किसी से भी अपने घर का जो भी काम है किसी से नहीं करवाते हैं, खुद करता हूँ और मैं बिल्कुल तंदुरुस्त हूँ।